Hello first standard, this is your ICT lecture and today we are going to learn Unit 5 माउस क्लिकिंग। माउस के बारे में जानकारी अभी हम इस लेसन में लेने वाले हैं। माउस इज़ अ पार्ट ऑफ द कंप्यूटर, इट इज़ यूज टू गिव इंस्ट्रक्शन टू द कंप्यूटर। माउस क्या है? कंप्यूटर का एक पार्ट है और वो किस लिए यूज़ करते हैं? कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने के लिए। माउस इज़ अ स्मॉल डिवाइस, माउस एक छोटा डिवाइस होता है। इट हैज़ अ लेफ्ट माउस बटन, ये देखिए ये माउस है, उसे ये लेफ़्ट बटन होता है, ये माउस का लेफ़्ट बटन है। और ये राइट बटन है, राइट बटन एंड स्क्रॉल बटन इन द मिडल। और ये जो है ये ऐसा स्क्रॉल होता है, वो कहाँ पे होता है? मिडल में होता है। The scroll button is used for running through program and file। scroll button हम क्यों यूज़ करते हैं? पीसी पे माउस का जो पॉइंटर होता है वो ऐसा घुमाने के लिए हम scroll button यूज़ करते हैं। There are different type of mouse available, some many have the scroll button, some may not। तो अलग अलग प्रकार के माउस होते हैं, कुछ माउस को स्क्रॉल बटन होता है तो कुछ को नहीं होता है। देखिए इस पिक्चर में डिफरेंट टाइप के माउसेस दिए हैं, ठीक है। कुछ को स्क्रॉल बटन होता है, कुछ को नहीं होता है। नेक्स्ट क्या है? माउस पॉइंटर। व्हेन वी स्टार्ट अ कंप्यूटर वी सी अ स्मॉल एरो ऑन द स्क्रीन एज शो इन फिगर। जब हम माउस मतलब कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं तो स्क्रीन पे एक छोटा सा एरो दिखाई देता है, उसे क्या बोलते हैं? माउस पॉइंटर। दिस स्मॉल एरो इज़ कॉल्ड अ माउस पॉइंटर, उसे माउस पॉइंटर हम बोलते हैं। कि अभी इस पिक्चर में देखिए एक छोटा सा सर्कल है, वो सर्कल के अंदर क्या है? एक एरो है, वो क्या है? माउस पॉइंटर। द स्क्रीन दैट वी सी इज़ कॉल्ड द डेस्कटॉप। और ये जो स्क्रीन होती है कंप्यूटर की उसे हम क्या बोलते हैं? डेस्कटॉप। द स्मॉल पिक्चर दैट वी सी ऑन द डेस्कटॉप आर कॉल्ड आइकॉन। और ये जो स्मॉल पिक्चर होते हैं डेस्कटॉप पे उसे क्या बोलते हैं? आइकॉन्स। टू यूज़ अ माउस, होल्ड द माउस एंड रेस्ट योर हैंड ऑन द माउस कैन शो इन फिगर। तो माउस को हम यूज़ करने के लिए क्या करना पड़ता है? माउस को ऐसे रखना है और माउस के ऊपर ऐसे हैंड रखना है, और ऐसा अगर हम मूविंग करते तो माउस का एरो भी वहाँ पे स्क्रीन पे घूमता है, ठीक है। तो हम नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा? मूविंग द माउस पॉइंटर। अब ये माउस पॉइंटर हम मूव कैसे करते हैं वो देखते। टू मूव द माउस पॉइंटर मूव द माउस ऑन अ माउस पैड। तो माउस पॉइंटर मूव करने के लिए क्या लगता है? ये जो माउस है वो माउस पैड के ऊपर रखना पड़ता है। नोटिस दैट द पॉइंटर ऑन द स्क्रीन ऑल्सो मूव इन अ स्मॉल डायरेक्शन। तो जो पॉइंटर होता है स्क्रीन पे वो भी मूव करता है स्मॉल डायरेक्शन में। देखिए स्क्रीन पे ये माउस पॉइंटर है, मूव करने से पहले वो यहाँ था और मूविंग करने के बाद उसकी पोजीशन चेंज हो गई है। नेक्स्ट है 5.4 सिंगल क्लिक द माउस। वी नीड टू प्रेस द माउस बटन टू गिव इंस्ट्रक्शन टू द कंप्यूटर। हम माउस बटन क्यों प्रेस करते हैं? कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने के लिए। व्हेन यू प्रेस देम यू हियर द क्लिक साउंड। जब हम माउस प्रेस करते तो हमें एक क्लिकिंग का साउंड आता है, सुनाई देता है। लेट अस लर्न हाउ टू सिंगल क्लिक द माउस बटन। तो अभी हम सीखते हैं कि माउस बटन पे कैसे सिंगल क्लिक करना है। जब भी हम माउस बटन प्रेस करेंगे तो वो सिंगल क्लिक होता है। नोट क्या दिए? वी कॉमनली यूज़ द टर्म क्लिक फॉर सिंगल क्लिक। सिंगल क्लिक के लिए हम क्या ही बोलते हैं? क्लिक।
Suppose we want to click on the computer icon on the desktop using the mouse, then we need to place the mouse pointer over. जब हमें ये जो आइकॉन होते हैं डेस्कटॉप पे वो हमें सिलेक्ट करने होते हैं स्क्रीन पे, तो हमें क्या करना पड़ता है, माउस पॉइंटर वहाँ पे लेके जाना पड़ता है. देन विथ योर इंडेक्स फिंगर प्रेस एंड रिलीज द लेफ्ट मूव बटन क्विकली. दिस इज़ रिफर टू एज अ क्लिकिंग. और उसके बाद आपको अपना जो फिंगर होता है ये वाला, उसे लेफ्ट का क्विकली आपको क्लिक करना होता है. उस नेक्स्ट क्या है, नोटिस दैट द कंप्यूटर आइकॉन ऑन द डेस्कटॉप इज़ हाईलाइटेड विच शो दैट इज़ सिलेक्टेड. तो हमने क्लिक करने के बाद क्या होता है, वो कंप्यूटर जो आइकॉन होता है डेस्कटॉप पे वो हाईलाइट होता है. देखिए हाईलाइट हुआ है. तो अगर हम सिंगल क्लिक करेंगे आइकॉन पे माउस लेके तो वो हाईलाइट होता है. 5.5 है डबल क्लिक द माउस. वी लर्न हाउ टू यूज़ द माउस टू क्लिक सिंगल क्लिक. Double clicking the mouse is noticed by clicking the left mouse button twice. माउस का जो लेफ्ट बटन है, जब हमें किसी आइकॉन पे डबल क्लिक करना हो तो हम लेफ्ट साइड का बटन यूज़ करते, इस साइड का. अगेन प्लेस द माउस पॉइंटर ओवर द कंप्यूटर आइकॉन. प्रेस, उसके बाद माउस पॉइंटर हमें कंप्यूटर आइकॉन पे लेके जाना है. देन क्या करना है, प्रेस एंड रिलीज द लेफ्ट माउस बटन क्विकली ट्वाइस विथ योर इंडेक्स फिंगर. द कंप्यूटर विंडो ओपन ऑन द स्क्रीन. दिस इज़ नोन एज डबल क्लिक. तो जब भी हमें डेस्कटॉप का जो भी आइकॉन हमें ओपन करना हो उस पे ऊपर हमें माउस पॉइंटर लेके लेफ्ट से डबल क्लिक करना है, तो वो स्क्रीन ओपन हो जाती है हमारे डेस्कटॉप पे. तो उसे क्या बोलते हैं हम, डबल क्लिकिंग. तो इस लेसन में हमने क्या सीखा, माउस कैसा होता है, माउस को कितने बटन होते हैं, डिफरेंट टाइप के माउस होते हैं, माउस पॉइंटर क्या होता है, माउस पॉइंटर मूव कैसे करते हैं, सिंगल क्लिक कैसे करते हैं, डबल क्लिक कैसे करते हैं, ये सब इंफॉर्मेशन हमने इस लेसन में सीखी है. तो आपको ये वीडियो अच्छे से देख के समझना है और लेसन रीड करना है. थैंक यू.